हेलो दोस्तों आज की वीडियो में बताऊंगा कि कबूतर के लिए खाने के लिए ट्रे और खाने के लिए ट्रे कैसे बनाए और पीने के लिए पानी के रखने का कैसे बनाए दोस्तों आप भी ऐसा बना सकते हैं अभी बारिश का मौसम चल रहा है इसलिए दाना कबूतर खाते और नीचे गिर जाते हैं नीचे हुआ दाना खा के कबूतर को रुक भी हो सकता है इसलिए आपको ऐसा ट्रे और पानी पीने के लिए बनाना चाहिए जैसे जिसे आपके कबूतर को कभी रुक नहीं होगा मैं आपको अभी वो बताऊंगा और मेरे कबूतर के सामने रखूंगा वो भी इसमें दाना खाएंगे तो दोस्तों मैं अभी आपको बताने वाला हूँ तो दोस्तों मैं अब वो, वो चीज़ आपको दिखाने वाला हूँ जिसमें हम कबूतर को दाना खिलाते हैं दोस्तों ये देखो ये मैंने जो खाना बनाना का तेल होता है उसका डब्बा तेल का डब्बा से मैंने कबूतर के लिए खाना र, ब, ब, खाना खाने के लिए बनाया है दोस्तों अभी देखना है मेरे कबूतर में खाना खाएंगे दोस्तों देखो मेरे कबूतर भी दाना खाएंगे दोस्तों इस चीज से फायदा होता है कि कबूतर कबूतर जो दाना खाता है वो नीचे नहीं जीता हो और दाना नीचे गिर जाता है तो दाना गंदा हो जाता है और कबूतर खाते हैं तो कबूतर को बीमार हो जाती है इसलिए हमें दाना नीचे नहीं गिरने देना है इसलिए इसलिए मैं ये बनाया हूँ दोस्तों देखो मैं कबूतर खा रहे एक ही दाना नहीं गिर रहा और मेरे को दोस्तों आप भी ऐसा बना सकते हैं आपको ऐसे चार तरफ से थोड़ा थोड़ा काट लेना है और भी ऐसे यहाँ से मोड़ देना है तो जब कबूतर को लग नहीं जाए और दोस्तों एक खांगा थोड़ा छोटा बनाना है मैंने थोड़ा बड़ा बना दिया है तो मेरे कबूत अंदर भी घुस जाते और खाते हैं लेकिन आपको थोड़ा छोटा बनाना है तो जिससे कबूतर अंदर ना घुसे और खाए ना दोस्तों ऐसा ऐसा आपको एक डब्बा ले लेना है ठीक है दोस्तों मैं इसका फ़ोटो भी दिखाना हूँ ये देखो ये इसका फ़ोटो है ये आपको ऐसे एक डब्बा लेना है बाजार से दस पंद्रह रुपये का आ जाता है और आपको ला के ऐसे काट के आपको बना देना है और इसमें खाना डालना दोस्तों आप कहीं बाहर जाते हो एक एक दो दिन के लिए कि आप ऐसे बना के रख सकते हो जिसे आप इसमें दाना रख दिए और आपका कबूतर नण... खा लेगा और किसी को आपको कहने की भी नहीं जरूरत पड़ेगी कि मेरे कबूतर पर दाना डालना ऐसे ही आपका काम हो जाएगा दोस्तों देखो मेरे कबूतर इसमें दाना खा रहे हैं दोस्तों दो दिन मेरे कबूतर इस, इसको देख के डर थे लेकिन अब नहीं डर रहे मेरे कबूतर आराम से खाते इसमें दाना देखो सब मिल खा रहे दोस्तों मैंने थोड़ा बड़ा खाना बना दिया है इसलिए कबूतर में गंदा भी घुस जाते हैं दोस्तों अभी बारिश का मौसम चल रहा है इसलिए आपको कबूतर को बहुत ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि अभी कबूतर को रुख भी बहुत होता है इस सीज़न में क्योंकि कबूतर जो दाना खाता है वो नीचे गिर जाता है और वो दाना नीचे गिर जाता है तो कबूतर वो दाना गंदा हो जाता है और कबूतर तो खा लेते हैं तो कबूतर को रुख भी बहुत होता है इसलिए आपको ऐसा बनाना चाहिए दोस्तों मैंने खाना डालने का तो बता दिया लोग अब मैं पानी पीने के लिए भी बताऊंगा दोस्तों ये देखो मैंने पानी पीने के लिए कबूतर तो के लिए बनाया है तो दोस्तों ये देखो मैंने कबूतर को पानी के लिए बनाया है इसमें मेरे कबूतर पानी पीते हैं ये मैंने काफ़ी समय पहले बनाया था ये भी वो जो खाना बनाने के तेल आता है उसी का है ये छोटा कैलन आता है ये भी बाजार में दस बीस रुपये का मिल जाता है दोस्तों इसको मैंने दो साइड से ऐसे काटा है यहाँ से और इसमें मैंने पानी भर दिया है दोस्तों इसमें दो लीटर जितना पानी आ जाता है और मुझे कहीं जाना होता है दो दो दिन तो एक दिन दो दिन के लिए तो मैं इसी में पानी रख देता हूँ मेरे कबूतर आराम से इसमें पानी पीते हैं और पानी बस भी जाता है मैं कुछ तो मैं बदल ले रहा हूँ मैं ज़्यादा समय के लिए कबूतर के लिए पानी नहीं रखता क्योंकि वो गंदा हो जाता है और कोई फिर कबूतर को रोग भी बहुत होता है इसलिए मैं इसको ज़्यादा मैं देर देर के लिए पानी नहीं रखता दोस्तों अभी मेरा कबूतर दाना खा रहा है और बाद में यहाँ तो पानी पिएगा तो दोस्तों आप भी ऐसा दो चीज़ बना सकते हैं जिससे आपका कबूतर कभी बीमा, बीमार बीमारी से बचा रहेगा क्योंकि अभी बारिश का मौसम हो रहा है इसलिए बहुत रोग होते हैं कबूतर को आपको अपने कबूतर के लिए ध्यान रखना चाहिए और आपको अपना कबूतर सेटअप साफ भी रखना चाहिए तो देखो दोस्तों ये दो चीज़ें इसका भी मैं एक फ़ोटो दिख पार के दिखा दूँगा आपको आपको ऐसा बनाना है तो ऐसा चीज़ ला के आपको उसे ऐसे काट के आप इसको बना सकते हैं और मैं इसका भी फ़ोटो दिखाऊँगा तो बस दोस्तों ही बात ही और मिलते हैं अब अगली वीडियो में तब तक के लिए बाय बाय